गज्जू भाई इतनी बड़ी चाबी ले रहे हैं, ये तो लगेगी नहीं उसमें। हाँ चलो भाई। हाँ ले। हेड नहीं, हेड ना वो। भाई निकल, ओ भाई निकलो, चलो ये लो भाई लोगों, फाइनली गाड़ी की डिलीवरी ले लिए। चलो रे भाई लोगों, यहाँ पे पालक रख रखा है हमने उसके लिए, शुभ के लिए। पालक शुभ रहता है, हरा हरा शुभ रहता है, इसलिए हमने यहाँ पे वो रख रखा है। ले दूल्हा घर सवारी, बहुत बहुत बधाई हो भाई, गज्जू भाई को बहुत बहुत बधाई हो। अब चाल भाई उठ भाई की पार्टी खराब। भाई लोग अभी जा रहे हैं टंकी फुल कराने के लिए। हम जब भी कोई नई गाड़ी लेते हैं सबसे पहले उसकी टैंकी फुल कराते हैं, क्योंकि उसके बाद हमें नहीं पता होता कि हम कहाँ निकलने वाले हैं। तो सबसे पहले जा रहे हैं टैंकी फुल कराने के लिए।